हमके प्लान करमा काना अच्छा के मुझे नहीं जाने सर जाइन पार्क जीवा पार्क जो देखि सर मोर आगर ट्यूशन व्लॉग मान देखि थी और निबा माने इट्स अनुष्का यस इट्स अनुष्का राइट नहीं नहीं मतलब किसी ने मतलब एवं भी एनर्जेटिक अच्छा है कि खासला में हर तो मैं जस्ट एक्टिंग करती सो हे गाइस वेलकम बैक टू द चैनल आशा करते समस्ते भल रे थिबे खुशी रे थिबे मैं अपन सबकर कल्याणिया निखिल सो यार आज फेर तो रही बाहर लू गोटे बाहर जगह जिमा बोली तो यार ए रिसेंटली किसी ना हेले भी 130 140 में अप्रोक्स सही गला ना हला तो ए घर बाहर मी देन इथर ट्यूशन पिकनिक का जाऊँ जेनटा गला थर जेन मोर ब्लॉग देखी बेटा जो सीनियर बैच संगे थिला एथर जूनियर बैचेस मान अछन सो एंती तो बाहर देखूँ केंती काना हो आके और एबे जल्दी बाहर सर भी कॉल करते मोके सो चलो जाऊँ जय मां माणिकेश्वरी की जय जय मां समलई की जय जय जगन्नाथ स्वामी की जय नेचर पार्क ना कौन टेंट सर हमर इटा कैंपिंग सो गाइस एबे आसिकिन ऑलरेडी दारिंगबाड़ी रे अछु चाटी भी मु तार पर ही जहां जर्नी टिके आके बड़ बाहर बहुत ठंडा लागुचे बहुत ठंडा बट मु पिंधी ने एटा ही मजा आसी ना एटा चाटी पीसने चलो पानी दे पानी दे ये बुआ अच्छा पी ले चाबी ले हेलो गाइस दिस इज टी स्टॉल I am Nikhil Manti. Chalo. Yes. Chalo. Yes. सो सार में टिक एक्चुअली आजकल खोजी इटा टिफिन दाने जोन बोले छुआ माना तो एटा प्लेट्स ने हम पास रे तो इनो इटा का मिल परला आउ अतकी सखाळो 6:30 पाके एक दुकान ने खुला टोटली सो गोटे होटल रो का अरेंज करा पड़ला एटा तो बस इनो बाहर ना जिमु केने गोटे सुविधा देखिना ने टिफिन खाइ दमु और आ नेक्स्ट स्टॉपेज तार पर हमके प्लान करमा काना अच्छा के मुझे नहीं जाने सर जाइन पार्क जीवा पार्क नेचर पार्क देखिए चलो
आसिक ना पहुँची जो मिदुबंदा वाटरफॉल जेनटा कि दारिंगबाड़ी रो जगह है। तो जस्ट यार एंती अच्छे यार एंट्री पॉइंट वगैरह सेड बहुत रोड खतरनाक थिला आउ बस तो रही गला मोर वैन पळाले याडे बस गुडे भी आउसला अटकी गया तो यार बस समस्त तो पळाले ना तळके जिमा देखमा केंते काना अछि जगह। So एदा तो जान नहीं मोर बहुत आगु देखी सार मोर आगु ट्यूशन व्लॉग मान देखी थी देखी थी। सो गाइस एक न्यूज़ है, आपके प्यारे कलहंडिया निखिल उनका यूट्यूब चैनल हमने चोरी कर लिया है। ये क्या बात करता है यार। देख ले जानी पर मोर छत्तीसगढ़ हम आए हैं साइंस पार्क में, लेकिन दिन के 12 बजे कौन साइंस पार्क? सार के बहुत कष्ट होते लेकिन सार जन सर एतके एंजॉय फील करो तो लागु जे कि किछि नै हबर मगे सरकारी स्कूल तो सर केंदे लागु छी केंदे लागु छी स्कूल है फैमिली स्कूल। और निबा माने इट्स अनुष्का। यस इट्स अनुष्का। सो यार ई जगह ही जस्ट एतकी ही थिला जस्ट मूव ऑन कर मारोड जाके और जदि वीडियो भल लगे प्लीज वीडियो के लाइक शेयर कमेंट और चैनल के सब्सक्राइब करने पास रहे अपन जल्दी चलो तब तक मुझे रखुचे जय मानिकेश्वरी जय मां समलेई टेक केयर चल चल चल।